तो हेलो वेलकम टू गाइस आज मैं कर रहा हूं दोस्त का रेस। अरे किस मेरे पता कोई भाई लोग तुम्हारा भाई जीतेगा ये भी करके जीतेगा कुछ भी मेरा टाइप करेगा। चैनल है बहुत डाउन भाई यार देखो यार आ रहा है यार चलो गाइस जो भी बंदा बोल रहा है तो इग्नोर करिए भाई। स्पीड में मेरी कार आप लोग ये गेम प्ले स्टोर पे इंस्टॉल कर सकते हैं। गेम का नाम है रेस मास्टर।
ओए बस ले ओए मैं अगली वीडियो में बनाऊंगा क्या हुआ कैसे हुआ स्टार्ट हो गया मुझे पता भी नहीं चला आगे बढ़ अरे बाबा यार आ गया सेट यार फोर्थ का मैं गाड़ी पेट्रोल का हो गया तो मैं गाड़ी का पेट्रोल बन गया आगे तो ये अरे यार ये तो वाला भाई जेब में इतनी गरीबी यार आप लोग सब्सक्राइब करके मेरे पैसे बढ़ा दो यार इतनी गरीबी नहीं देगी जाती मेरे से चलो भाई करते हैं पर टॉप भाई तो स्विमिंग पूल ओए पानी में चलो ओए नाचने चलो ये मजा आती है मेरे को आप लोग ये गेम आप लोग बहुत से भाई इधर चलाते हैं आप लोगों को इधर नहीं चला के आप लोगों को भाई में काली वाली लाइट में ये सबसे भाई बस पता नहीं अब तक ये क्यों नहीं रहे आऊँ मुझे कुछ देर आए कहीं से भी करे हो जाए 150 रुपये 105 रुपये मिलेगा ये 100 रुपये मिलेगा चलो अपनी कार को थोड़ा अपडेट कर लेते हैं क्या क्या कर सकते हैं तो इसमें आ जाना सही है भाई आप लोग कमेंट करके बताएं कौन सा मसला मेरी आए यही कार है यार कमेंट करके बता कर आपको कौन सा कलर मसला है चलो रेड ले लेता फिर अगले वीडियो में वही कलर लेंगे चलो बस ये तो ना आज ले हुआ है इस गेम में मैं यानी कि इस लेवल में मैं बहुत कमेंट में निकल यू आर बड़े साइड कार क्या हो गया ये
अरे भाई क्या हो गया ये? अरे भाई बहुत काम गाइस, अभी मैं बहुत जाता हूँ, पता नहीं क्या हो गई। कुछ नहीं करना अभी। अपना फ्री फॉर्म का अब्बा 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 करके बंदे को चलो फिर shit भाई ऐसे भाई बहुत बोला 2 लीटर भी ज्यादा लगातार shit skill red let's go level sampai dengan sebab saya boleh dengan mudah इस बार करना आर्ट ऑफ ब्रो यार तुम्हारा भाई क्या है ब्रो क्या भाई प्लीज आप लोग एनिमे गेमिंग को सब्सक्राइब कर लीजिए भाई यार मारा नहीं चिकू मैं किसी को बुला लो मेरी बात अपना बुकरा भाई बुकरा अपना बॉल है इधर अब बढ़िया यार तुझे तो गेम है तो भाई देख सकते एक वीडियो अब अगर अपन बस आएगा और मुझे बंदे से रेस करने की लाइक कर लेते हैं यार क्या जा रहा है अपना वाह भाई भाई इस बार तो मैं जीतूंगा टेलीपोर्ट हो रहा है कहाँ बैठो यार टाइम वेस्ट करने का
बस आए भाई क्या पैसे देगा मुझे क्या सोच रहा कलर चेंज कर देंगे चलो भाई अगर मेरा भाई बोल रहे हैं कलर चेंज करो भाई अपन कलर चेंज करेंगे देख ला नहीं हो रहा ना भाई ये वाला लिस्ट है चलो भाई रे चालू करते हैं काय का टाइम चले कितना भाई गाइस तुम्हारा भाई ने बुआ बच्चे दिया क्या बजना है यार भाई देगा ले कहते हैं कभी कभी आता लगा ये क्या हो रही है ओ भाई क्या हो रहा है यार मेरी बात अच्छा भला मैं जीत रहा था अच्छा अच्छा डे बनिया तो यार तो क्या मेरे कारण उल्टे होते मैं बस कार उल्टी हो गई मेरी तो चलो गाइस मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय तो गाइस प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे हमारे चैनल को भाई बहुत सपोर्ट कीजिए यार हमारा भाई सब्सक्राइब कर मैं फिर भी गाइस सपोर्ट कीजिए आप लोग मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय टाटा।